35 केवी लाइन का तार टूट गया है और ये टुक्का भी गिर गया है मसवासी की लाइन पर। 33 केवी लाइन पर है। ये देखिए 33 केवी लाइन मसवासी का तार टूट गया है। और पेड़ भी टूट कर तारों पर गिर गया है, दो तारों पर। 33 केवी लाइन का तार टूट गया है और ये टुक्का भी गिर गया है मसवासी की लाइन पर। 33 केवी लाइन पर है। ये देखिए 33 केवी लाइन मसवासी का तार टूट गया है। और पेड़ भी टूट कर तारों पर गिर गया है, दो तारों पर।